हेलो हाय दोस्तों, ये वन प्लस का 13 सेट देखिए आपके सामने अनबॉक्सिंग करते हुए। ये रहा उसका ऊपर का मोबाइल केबल। ये रहा मोबाइल, देख सकते हो कितना ज़बरदस्त लुकिंग सा दिया गया। ये रहा आपका चार्जिंग के एडेप्टर, ये रहा चार्जिंग केबल। ये रहा उसका सिम इजेक्ट पिन। ये रहा आपके सामने बैक कवर कितना स्मूथली है और कितना ज़बरदस्त है। और ये ना मोबाइल लुकिंग देख सकते कितना ज़बरदस्त है। आप स्लिम इतना नहीं हो फिर भी ठीक है, एवरीथिंग इस पॉसिबल। और देख सकते हो किस तरह दिया गया है, कवर पूरा सेटल है। और थैंक्स फॉर वॉचिंग।